ये है दोस्तों ब्यूटी ऑफ नेचर। नमस्कार, सादर प्रणाम। ये तो ये बाहर नेचर का आनंद लेते हुए और साथ में ठंड के मौसम में सूर्य की किरण, मजे ही मजे हैं। दर्द है हाथ में दोस्तों, याद देखिए हाथ में पट्टी लगी है। इसको कई दिन हो गया हाथ में। इसको अभी खोलूंगा नहीं क्योंकि हाथ में भी थोड़ा जख्म ठीक नहीं हुआ पूरी तरह से। स्किन सड़ गई मेरे अंदर से। पहले लगाइए